Good morning, my dear student. Today we will read class 12 history, chapter 13, Mahatma Gandhi and the nationalist movement, civil disobedience and beyond. Chapter 13, Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi and the nationalist movement and the nationalist movement, nationalist movement, civil disobedience and beyond. Civil disobedience and beyond. My dear student, in this chapter, we will discuss about the campaign, the movement which was started by Mahatma Gandhi during Indian National Movement, during Indian National Freedom Struggle. My dear student, this is the very interesting chapter. In this chapter, we will read the whole biography. We have to discuss here first biography of Mahatma Gandhi. Second, their campaign, during Indian National Movement and third, what happened, especially two very important things which we discussed, and third, their ideology. Their ideology and thoughts. My dear student, we have to focus two things, the biography of Mahatma Gandhi and second, their campaign during Indian National Movements. I think everyone familiar with the movement which was started by the Mahatma Gandhi during Indian National Movement. I think there is no need to explain here because I will discuss this, the major campaign which was started by Mahatma Gandhi during Indian freedom struggles. But first we have to know about that, the whole scenario of the 19th, 20th century of India, especially 20th century. During that time, India was slave of British Empire and Indian faced so many difficulties. A very simple provost that was passed out during that time, that ki angrejon ke samay kabhi surya ast nahi hota, never sunset in the British Empire. And obviously what they want to say, that was the very important things. Because worldwide level, if you will see the actual condition of the British Empire during that time, if you will observe the world map, then you find out that the various countries that has controlled by the British Empire, they were British colony. India, that was one of them, my dear student. Before we start the whole scenario, first we have to understand the actual condition of India during 19th and 20th century. Especially why I am telling the 19th century, because the Indian freedom struggles and their phases started from 19th century to 20th century. Kab se? 1885 to 1947, that era,
divided into three parts. It means the whole, I mean to say that the whole scenario 1885 to 1947, this whole era divided into three parts. इस पूरे कालक्रम को हम तीन भागों में बांट के पढ़ते हैं. भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को तीन चरणों में बांट के हम उसका अध्ययन करते हैं और उसकी जो थर्ड स्टेज है थर्ड एरा है, थर्ड पीरियड है, उसी को हम गांधीयन एरा के नाम से जानते हैं. सो लेट अस डिस्कस दैट टॉपिक विच इज वेरी इंपॉर्टेंट बिफोर स्टार्ट दैट व्हाट द महात्मा गांधीयन एरा. My dear student, it is important for you that the division of the national movement, the first, as I tell you, that first era, first stage of Indian national movement was 1885 to 905 during Bengal Division, and second stage of Indian National Movement that was started when 1906 to 1919 during Jallianwala Bagh massacres, and third era, third stage started when 1919 to 1947. That era, that period is called the Gandhian era in freedom struggle of India. It is the very important things what I am telling. Again, I repeat, the whole movement which was started in India against British Empire for their freedoms, it was divided into three stages. The first stage of the Indian National Movement that divided in what the time period of that era, 1885 to 905. 1885 to 1905. Second stage that was 1906 to 1919. And third stage that was started 1919 to 1947. That era was called the Gandhian era. And we are going to discuss about that era, Gandhian era. Before what happened, we will not discuss because this is not in your syllabus. We will focus today the Gandhian era. And as I already informed you that we will divide your whole chapter into three points. First, the biography of Mr. Gandhi, Mr. M.K. Gandhi. And second, their campaign, their movement, their action which was taken against British Empire in India, and third, what we read, the impact of Gandhian ideology on the whole India, which type of advantage, which type of privileges we had seen after Gandhi. My dear student, we will focus only two things. This is very important, which is given in the book. First, the biography of Gandhi, and second, campaign of Mr. Gandhi. If you will read your book, the campaign of the Mr. Gandhi, there were three
very important campaigns which was started by Mr. Gandhi during freedom struggle of India. First, that was the non-cooperation movement. Second, that was civil disobedience, salt march. And third, that was Quit India movement. But two campaigns, non-cooperation and civil disobedience, where Gandhi participated. Gandhi lead this movement. But unfortunately, in the Quit India movements, when it was started, the starting day, Gandhi was arrested by the British police. And he was imprisoned. And whole movement that was uncontrolled. और ये मूवमेंट गांधी, इस मूवमेंट को गांधी का नेतृत्व नहीं मिला. We will discuss all one by one. But first we have to discuss what? The biography of Mr. Gandhi. I think you are all aware of that Mr. Gandhi. Gandhi, that is the very famous name. There are the various titles, Mahatma, Bapu, Rashtrapita, and these type of the titles which was entitled, I mean to say that Gandhi entitled that titles. Unko diye gaye. Ye titles unko mila. Why? Because of their work. Because of the Indian people's love very much Mr. Gandhi. Every leaders, they accepted the Gandhian ideology and they pay attention during Indian freedom struggle time. I mean to say 1999 to 1947. This era was very important. Why? Because Mr. Gandhi, when reached India 9 January 1915, that day was celebrated nowadays what? Pravasi Bharati Divas. Gandhi ji, jis din Bharat, Dakshin Afrika se Bharat aaye the, us din ko Pravasi Bharati Divas ke roop mein jana jata hai. Gandhi kaun thi? Gandhi ki ideology kya thi? Gandhi ki vichardhara kya thi? Iske bare mein samajhne ke liye pehle aapko Gandhi ko samajhna hai. Gandhi kisi aisi vichardhara, kisi aisi ideology ka naam jo aaj pure vishv mein famous ho gaye. Gandhi जो उन चीजों के लिए जाने गए, सत्य अहिंसा, अपनी उन प्रणालियों के लिए, अपनी उन नीतियों के लिए जिसके लिए महात्मा गांधी पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड वाइड लेवल पे फेमस हो गए. क्या थी वो आइडियोलॉजी? सत्याग्रह, सत्य, अहिंसा, ये तीन दीज आर द थ्री वीपन्स ऑफ मिस्टर गांधी. सत्याग्रह इट मीन्स सत्य के लिए किया गया आग्रह, डिमांड फॉर ट्रूथ. अहिंसा एडवेंस नॉन वायलेंस एंड सत्य, अहिंसा एंड सत्याग्रह. सत्य इट मीन्स ट्रूथ, अहिंसा इट मीन्स नॉन वायलेंस एंड सत्याग्रह इट मीन्स डिमांड फॉर ट्रूथ. देयर वर थ्री वीपन्स ऑफ मिस्टर गांधी. फर्स्ट ट्रूथ, सेकेंड नॉन वायलेंस एंड थर्ड सत्याग्रह. सत्याग्रह इट मीन्स डिमांड फॉर ट्रूथ. दीज आर द वीपन्स ऑफ मिस्टर गांधी. गांधी ने इन तीन चीजों को अपने कैंपेन का क्या बनाया? हथियार बनाया. और इसी हथियार से गांधी ने पूरी लड़ाई ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ी. माय डियर स्टूडेंट, आई थिंक इट इज नॉट इन योर सिलेबस, सो दैट्स व्हाई आई विल नॉट डिस्कस अबाउट दैट, द सत्याग्रह, देयर मीनिंग्स, द ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस. बट गांधी जी वॉज वेरी मच इन्फ्लुएंस्ड बाय हेनरी डेविड थोरो एंड देयर सिविल डिसोबीडियंस, टॉलस्टॉय, अर्सकिन. I mean to say that these are they were the philosophers, they were the writers who influenced Mr. Gandhi. Gandhi ko unhone prabhavit kiya. Unhone Gandhi ko jab Thoreau ne apne
जो उनकी बुक थी उससे काफी गांधी प्रभावित थे। सिविल डिसोबीडियंस से उन्होंने सत्याग्रह शब्द लिया। अंटू द लास्ट रस्किन की पुस्तक थी जिससे गांधी प्रभावित थे। टॉलस्टॉय जिनकी कहानियों से गांधी प्रभावित थे। गांधी सर्वाधिक प्रभावित भगवत गीता से थे। भगवत गीता ने गांधी के जीवन पर बड़ा प्रभाव डाला। कर्म के सिद्धांत पर गांधी ने बल दिया। आई मीन टू से दैट गांधी ऑलवेज एम्फसाइज द वर्क इज वर्स दैट सेंटेंस। ही डिड वर्क ऑन द बेसिस ऑफ दैट स्टेटमेंट विच इज गिवन इन भगवत गीता। दैट्स व्हाई आई एम सेइंग गांधी वॉज वेरी मच इन्फ्लुएंस्ड बाय भगवत गीता। दीज आर ऑल वी विल डिस्कस। एंड हियर वंस अगेन आई वॉन्ट टू इंट्रोड्यूस यू द टाइटल ऑफ मिस्टर गांधी। द फर्स्ट टाइटल वॉज फर्स्ट फादर ऑफ नेशन। आई थिंक फादर ऑफ नेशन दिस टाइटल गिवन बाय एससी बोस सुभाष चंद्र बोस ड्यूरिंग सेकेंड वर्ल्ड वॉर। सेकेंड टाइटल विच वॉज वेरी फेमस बापू। दिस टाइटल वॉज गिवन बाय पंडित जवाहरलाल नेहरू। एंड वन अदर टाइटल which was very important and famous in the Indian freedom struggle, that was Mahatma. That title was given by Mr. Rabindranath Tagore. I think there is no need to explain about Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore was the first man of India who what jinko Nobel Prize ka award mila, who was winner of Nobel Prize in 1913. On their text Rabindranath Tagore ki pustak thi Gitanjali pe unko ye puraskar praapt hua. Rabindranath Tagore ki jo famous book thi us pe inko mila. रविन्द्रनाथ टैगोर ने इनको टाइटल दी महात्मा की, पंडित नेहरू ने इसको बापू कहा और एससी बोस ने गांधी को राष्ट्रपिता कहा। इसके अलावा गांधी की और भी सारी टाइटल्स थी। अधरंगा फकीर विंस्टन चर्चिल ने कहा, कर्मयोगी साउथ अफ्रीका के लोगों ने कहा, इस तरह के तमाम टाइटल्स है। भर्ती करने वाला सार्जेंट फर्स्ट वर्ल्ड वॉर टाइम जब भारत में आए उनका ऐसा मानना था कि यदि अंग्रेजों को सपोर्ट करेंगे तो अंग्रेज उनके फेवर में अच्छे स्टेप्स लेंगे, इसलिए उन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भारतीयों को अंग्रेजों की तरफ से युद्ध करने के लिए आह्वानित किया, प्रमोट किया। इसीलिए उन्हें कुछ नेताओं के द्वारा, कुछ भारतीय लोगों के द्वारा भर्ती करने वाला सार्जेंट कहा गया। माय डियर स्टूडेंट, इट इज द वेरी स्ट्रेंज मैटर ड्यूरिंग दैट टाइम व्हेन गांधी फेल्ट दैट इफ वी सपोर्टेड द ब्रिटिश एम्पायर, इफ वी सपोर्टेड द ब्रिटिशर्स इन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, they will take action in favor of us and they will give us freedom or some facilities. But what happened? There is no need to explain. We were cheated by the Britishers. There was no relaxation given by them. So that's why Gandhi became very angry and what? Despair. Unhe disappointment. Wo nirash hui कि उन्होंने जो काम किया उसके लिए अंग्रेजों ने दैट एंड ड्यूरिंग दैट टाइम द न्यू एक्ट दैट हैज पास्ड द रोलेट एक्ट एंड द इंसिडेंट्स वन बाय वन हैपेंड विच प्रमोट मिस्टर गांधी टू टेक एक्शन अगेंस्ट ब्रिटिश एम्पायर। खिलाफत मूवमेंट्स, नो रोलेट एक्ट, जलियांवाला बाग मस्केयर एंड देन आफ्टर गांधी डिसाइडेड टू स्टार्ट अ वेरी वास्ट मूवमेंट ऑन द इंडियन लेवल, नेशनल लेवल। No doubt to explain that was the non-cooperation movement 1919-20. My dear student, today we will discuss the first topic, what I am telling, the biography of Mr. Gandhi. So let's start the chapter and the points which is given in the book. We will
read the point and paragraph which is given in page number 346. Page number 346, if you will read, where clearly explained about that conditions, the situations of Mr. Gandhi. Page number 346 कहता है कि राष्ट्रवाद के इतिहास में प्रायः अकेला व्यक्ति को राष्ट्र क्या कहता है सीधा सीधा कि यदि नेशनलिस्ट मूवमेंट की बात करें या नेशनलिज्म की बात करें तो भारत में नेशनलिज्म या पूरे विश्व में नेशनलिज्म की बात करें तो वहां पे कोई न कोई एक ऐसा नेता उभरा समय समय पे जिसने राष्ट्रवाद के प्रतीक के रूप में लोगों ने हाथों हाथ लिया, उसकी महत्ता को समझा। भारत में अगर गांधी की बात करें तो महात्मा गांधी एक अनुप्रेरित शिक्षक तथा संदेशवाहक थे। उन्होंने अपनी नवीनतम भावनाओं तथा सत्य के संबंध में अपनी अत्यधिक निष्ठापूर्ण अनुभूतियों को उद्गारों के रूप में व्यक्त किया। उन्होंने सदैव अपने को विश्व नागरिक माना, वर्ल्ड सिटीजन माना। उन्होंने दक्षिण अफ्रीका में जो कार्य किए, दक्षिण अफ्रीका में भारत की राजनीति उनकी प्रयोगशाला बनी और वहां पर उन्होंने भारतीयों के लिए जो कार्य किए वो उससे प्रेरित होकर इंडियंस भी ऐसा सोचते थे कि दक्षिण अफ्रीका के थ्री स्टेप्स गांधी भारत में भी लेंगे और भारत को स्वतंत्रता मिलेगी। गांधी ने जिन जिन सिद्धांतों का प्रयोग साउथ अफ्रीका में किया था वो सारे प्रयोग इंडियंस ऐसा मानते थे कि वो प्रयोग वो इंडिया में भी करेंगे। और नो डाउट उससे दैट सत्याग्रह दैट वॉज फर्स्ट टाइम स्टार्टेड इन साउथ अफ्रीका बाय मिस्टर गांधी। इस तरीके से गांधी बुद्ध नानक कबीर की तरह से एक प्रमुख शिक्षक के रूप में उभरे, एक प्रमुख मार्गदर्शक के रूप में भारतीयों के लिए उभरे, जिन्होंने भारतीयों के मन में एक ऐसी भावना भरी जिससे वो ब्रिटिश एम्पायर के अगेंस्ट लड़ सके। डियर स्टूडेंट, इट इज द वेरी इंटरेस्टिंग चैप्टर। इन दिस चैप्टर वी विल डिस्कस द 3 points ओनली, बट यू हैव टू अंडरस्टैंड हियर दैट ड्यूरिंग द 20th सेंचुरी व्हेन इंडिया वॉज स्लेव ऑफ द ब्रिटिश एम्पायर, which type of problem faced by Indian and how Mr. Gandhi promoted the peoples to fight against the Britishers. If you will see the pick of Mahatma Gandhi, it was very simple and gentleman, common man, their life, their whole conditions, that was very simple. When I will explain the biography of Gandhi, you will aware that a very simple man, how can रीच डाउन हाई पोजिशन, कैसे वो उतनी ऊंचाई पे पहुंचा, क्या उसके पीछे के रीजंस थे, कारण थे, सारी चीजों को आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। राष्ट्रवाद के इतिहास में प्रायः एक अकेला व्यक्ति ही राष्ट्र के उन नायक के रूप में जाना जाता है। ऐसा सिर्फ भारत में नहीं है, भारत के अलावा इटली में गैरिबाल्डी, अमेरिका में जाटवा संगठन, वियतनाम में हो ची मिन जैसे स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने अपने देश की आजादी के लिए महत्वपूर्ण कार्य किए, ठीक वैसे ही भारत में एक नाम महात्मा गांधी जो लोगों के दिलों में अत्यंत सम्मानजनक स्थान रखता है। अमेरिका वियतनाम की तरह या इटली की तरह ये जो महान नेता हुए, इन लोगों को इन औपनिवेशिक शासन कॉलोनियल रूल से मुक्त कराने के लिए जिस जगह पे जिस स्थान पे इनको देश में सम्मान मिला वैसा सम्मान अन्य किसी नेताओं को इन देशों में नहीं मिला। गांधी को भारत में अत्यंत ही महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है क्योंकि गांधी जी स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने वाले सभी नेताओं में सर्वाधिक प्रभावशाली और सम्मानित थे, इसलिए उन्हें दिया गया जो टाइटल है जो विशेषण है वो गलत नहीं है। एज आई इन्फॉर्म यू देयर वर 3 important टाइटल्स, बापू, फादर ऑफ नेशन एंड महात्मा, दैट वाज अ वेरी इंपॉर्टेंट टाइटल एंटाइटल मिस्टर गांधी। वाशिंगटन हो ची मिन की तरह गांधी जी का राजनीतिक जीवन इस समाज में ही संवारा और नियंत्रित किया जिस समाज में वे रहते थे। कोई व्यक्ति, कोई भी नेता
चाहे कितना ही महान क्यों हो, वो न केवल इतिहास बनाता है बल्कि स्वयं भी इतिहास द्वारा बनाया जाता है। इस अध्याय में, इस चैप्टर में 1950 to 1948 के महत्वपूर्ण काल के दौरान गांधी जी की गतिविधियों का विश्लेषण किया जाएगा। वो भारतीय समाज के विभिन्न हिस्सों के साथ उनके संपर्कों द्वारा प्रेरित तथा नेतृत्व किए गए लोकप्रिय संघर्षों को कि हम यहाँ पे अध्ययन करेंगे और आप इनके साथ साथ गांधी के जीवन की उन सारी चीजों को भी देखेंगे जो महत्वपूर्ण था। आई मीन टू से दैट इट इज द वेरी स्ट्रेंज मैटर विद द होल लीडर्स इन वर्ल्ड हु फेस्ड द कॉलोनियल रूल, दे हैड वेरी इंपॉर्टेंट प्लेस इन देयर कंट्री लाइक जॉर्ज वाशिंगटन इन अमेरिका, हो ची मिन इन वियतनाम एंड गैरिबाल्डी इन इटली। My dear student, they had very important place in their country. They were the person who played very important role in their country. In so far as Gandhiji was the most influenced and the reward for all the leaders who participated in the freedom struggle, that characterization is not misplaced. However, like Washington or Ho Chi Minh, Mahatma Gandhi's political career was saved and constrained by the society in which he lived. For individuals, even great ones, are made by history even as they make history. In this chapter, we will read all the actions which was done by Mr. Gandhi during 1915 to 1947. My dear student, one thing more which is very important, which you have to understand, that in the history, the nationalism in the single individuals is often the identified with the making of a nation. Thus, for example, we associated the various names which I explained with you, Garibaldi, Washington, Ho Chi Minh, Gandhi also. My dear student, यहां से आपको गांधी के बारे में समझना है। इवन योर चैप्टर स्टार्टेड फ्रॉम 1915, आई मीन टू से दैट आपका जो चैप्टर है वो 1915 से शुरू करेगा, गांधी की एक्टिविटीज से ही डायरेक्ट शुरू करता है। बट हम बात करेंगे गांधी के बायोग्राफी पे, एज आई ऑलरेडी इन्फॉर्म, बिकॉज विदाउट इन्फॉर्मेशन ऑफ गांधीज बायोग्राफी, गांधीज लाइफ, यू कैन नॉट अंडरस्टैंड देयर स्ट्रगल। And it also gives you the message that anyone, if we what belong to very common families, if we have capability, if we have what, अगर वो अपने उस काम के प्रति, अपने उस कर्तव्यों के प्रति यदि दृढ़ निश्चय होता है, तो वो दुनिया में, देश में नहीं, दुनिया में अत्यंत महत्वपूर्ण नेता के रूप में उभरता है। महात्मा गांधी जी का पूरा नाम एम के गांधी मोहनदास करमचंद गांधी था। गांधी का जन्म 2 अक्टूबर 1896 को गुजरात प्रांत के पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ। पोरबंदर वो जगह थी जहां पे एक रियासत थी, जहां पे उनके फादर करमचंद दीवान थे। ये महात्मा गांधी को पोरबंदर अथवा सुदामापुरी नामक स्थान पर उनका जन्म हुआ। एक नाम और मैं आपको बताता हूं, पोरबंदर और सुदामापुरी, इट मीन्स ही वॉज बॉर्न महात्मा गांधी बॉर्न ऑन 2 अक्टूबर 1869। ओके, आई थिंक आपको एक क्लियर दिख रहा होगा, 1869, 2 अक्टूबर 1859, वेयर पोरबंदर गुजरात, पोरबंदर के गुजरात में उनका जन्म हुआ। कहता है उसके बाद इसका नाम सुदामापुरी भी आज के जाना जाता है। इनके पिता फादर का नाम करमचंद गांधी, एम के गांधी, करमचंद गांधी
Karamchand Gandhi was Diwan in Rajkot. राजकोट के दरबार में वो दीवान के पद पे काम करते थे. इनकी माता और पिता एक्सट्रीमिस्ट फॉलोअर ऑफ हिंदुइज्म. करमचंद गांधी पहले पोरबंदर रियासत में दीवान थे, बाद में राजकोट काठियावाड़ चले गए, फिर बीकानेर में दीवान हुए. मोहनदास करमचंद गांधी केवल 13 वर्ष की आयु में, जब उनकी आयु सिर्फ 13 साल की थी, 13 ईयर्स की थी, तो उनकी शादी एक लड़की से कर दी गई. उसका नाम था कस्तूरबा. He got married with Kasturba in 1881 में उनकी शादी कस्तूरबा गांधी से हो जाती है. 13 वर्ष की आयु, विवाह, बाल विवाह, चाइल्ड मैरिज एंड इट इज द इंटरेस्टिंग मैटर टू द गांधी दैट कि उनका विवाह कम उम्र में हुआ, छोटे थे तभी उनकी शादी कर दी गई. ये वो अवस्था थी जब गांधी छोटे थे और उन्हें इसका मतलब नहीं था. दोनों कस्तूरबा और गांधी एक साथ खेलते थे, उनका बचपन एक साथ साथ बीता और फिर स्वतंत्रता संघर्ष में भी कस्तूरबा गांधी गांधी के साथ हमेशा उनके संगनी के रूप में बने रहे. इन दोनों की अवस्था काफी छोटी थी. दोनों ने 62 ईयर्स, हाउ मेनी ईयर्स, कहता है दोनों ने 62 ईयर्स, 62 वर्षों तक एक दूसरे का साथ दिया. 62 ईयर्स दोनों एक दूसरे के साथ रहे. 1944 पूना ब्रिटिश जेल में कस्तूरबा गांधी की मृत्यु हुई. गांधी जी 18 वर्ष की आयु में पिता बने और वो उसके अगले ही वर्ष इंग्लैंड चले गए. 18 ईयर्स की ओल्ड में गांधी जी, हाउ मेनी ईयर्स, 18 ईयर्स ओल्ड, 18 ईयर्स ओल्ड गांधी फादर पिता बने और फिर अगले ही वर्ष 1800 मतलब कह रहा है कि कब, कह रहा है 18 वर्ष जब उनकी आयु थी तब वो पिता बने और फिर अगले वर्ष वो बैरिस्ट्री की पढ़ाई करने के लिए इंग्लैंड चले गए, जहां 3 वर्षों तक उन्होंने शिक्षा बैरिस्ट्री पास की और फिर 1893 को वो भारत पहुंचे. एक लंबा कालक्रम, एक लंबा इतिहास गांधी का, जिसने गांधी को गांधी बनने में मदद की. भारत पहुंच करके उन्होंने, भारत में उनकी वकालत ठीक ढंग से नहीं चली, फिर वो दादा अब्दुल्ला का केस लड़ने के लिए दक्षिण अफ्रीका चले गए. 1893 वाज द टर्निंग पॉइंट इन द लाइफ ऑफ मिस्टर गांधी व्हेन दे व्हाट रीच साउथ अफ्रीका. किसके लिए? दादा अब्दुल्ला का केस लड़ने के लिए. और फिर दक्षिण अफ्रीका में मिस्टर मोहनदास करमचंद गांधी को गांधी बनाया, महात्मा बनाया और यहां से गांधी की पॉलिटिकल लाइफ स्टार्ट होती है. तो आज के लिए इतना ही. नेक्स्ट वीडियो में फिर बात करेंगे पूरी लाइफ के बारे में गांधी की. गुड बाय एंड टेक केयर.